इस बीच एक और बड़ी खबर आ रही है एटा से, जहां पर ट्रेन की चपेट में आया युवक। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं एटा से, यहां पुलिस ने युवक को मृत किया घोषित। इस वक्त की बड़ी खबर एटा से, जहां ट्रेन की चपेट में आया युवक, जहां डॉक्टरों ने युवक को किया मृत घोषित। इस वक्त की बड़ी खबर एटा से, सुबह टहलने गया था मृतक रोहित। तो एटा से इस वक्त की यह बड़ी खबर, थाना कोतवाली देहात क्षेत्र के गांव नगला केवल की घटना। तो इस वक्त यह बड़ी खबर एटा से, जहां ट्रेन की चपेट में आया युवक, वहीं युवक को डॉक्टरों ने किया मृत घोषित। घायल युवक को परिजनों ने मेडिकल कॉलेज में कराया था भर्ती।